الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. میرے محترم دوستوں، بزرگوں اور عزیز ساتھیوں، اللہ جل جلالہ و من والہ کا ہم جتنا بھی شکر ادا کرے کم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اپنی مشغولیات میں سے نکال کر، ہمیں اپنے کاروبار میں سے نکال کر، اور ہمیں دنیا کے گندے ماحول سے نکال کر اپنے گھر کے اندر آنے کی توفیق عطا فرمائی. میرے بھائی دوست و بزرگوں، مہینوں کے اعتبار سے دیکھا جائے تو رمضان المبارک کا مہینہ تمام مہینوں کے اوپر بڑی فضیلت رکھتا ہے، اور دنوں کے اعتبار سے دیکھا جائے تو جمعہ کا دن تمام دنوں کے اوپر بڑی فضیلت رکھتا ہے. جیسے رمضان کا مہینہ تمام مہینوں کا سردار، اسی طرح جمعہ کا دن تمام دنوں کا سردار. تو میرے بھائی دوست بزرگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جمعہ کا دن عطا فرمایا، اور میرے بھائی دوست بزرگوں، اللہ والوں سے اور علماء کرام سے سنا ہے کہ جمعہ کے دن زیادہ سے زیادہ ہم ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھیں. حدیث پاک میں جس کا مفہوم اور خلاصہ ہے کہ کل قیامت کے دن میرے نزدیک وہ شخص ہوگا جو مجھ پر کثرت سے درود شریف پڑھتا ہوگا. اور میرے بھائی دوست بزرگوں، اور میں اکرام نے فرمایا کثرت سے مراد یہ بتایا کہ 300 سے زائد مرتبہ. اور بعض اللہ والوں کا معمول تو یہ تھا میرے بھائی دوست بزرگوں، جیسے مغرب کا چاند ہوتا تھا، جیسا جمعہ کا دن شروع ہوتا تھا، تو وہاں سے لے کر تو جمعہ کی اثر کی نماز کے بعد تک یہ بتایا کہ صرف درود شریف کا ہی ذکر کرا جاتا. کہ میرے بھائی دوستو بزرگوں، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم پر بہت احسانات ہیں. یوں سنا کہ اگر ہم ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک درخت کے کونے پر بیٹھ کر پوری زندگی بھر درود شریف پڑھتے رہے تو یہ بتایا کہ اس کا بدن نہیں ہو سکتا. تو میرے بھائی دوست بزرگوں کو ہمیں چاہیے کہ ہم زیادہ سے زیادہ درود شریف پڑھیں. اور بڑی فضیلت آتی ہے کہ عصر کی نماز کے بعد یہ بتایا کہ جو اپنی جگہ پر بیٹھ کر 80 مرتبہ درود شریف اللہم صلی اللہ محمد النبی الامی والا علیہ وسلم تسلیم پڑھے گا، اللہ تبارک کا 80 سال کے گناہ معاف کر دے. لیکن میرے بھائی دوست بزرگوں، یہ بتایا کہ اس کے لیے عمل ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میرے بھائی دوست بزرگوں ہمیں مسلمان بنایا، ہمیں ایمان والے گھر کے اندر پیدا فرمایا، ماں کی گود کر ہمیں ایمان جیسی عظیم شان نعمت عطا فرمائی. میرے بھائی دوست بزرگوں، آج ہمیں یہ ایمان جو ملا ہے مفت میں ملا ہے. اس ایمان کے بارے میں نہ تو ہمیں کوئی جد و جہد کرنا پڑی، نہ تو ہمیں اس کے بارے میں ہمارا نہ جان لگا ہے، نہ ہمارا مال لگا ہے، نہ ہمارا وقت لگا ہے. تو آج اس ایمان کے بارے میں ہمیں کوئی قدر اور قیمت نہیں. صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین کے واقعات میرے بھائی دوست بزرگوں ہم پڑھے تاکہ یہ بتایا کہ ایمان کے اندر داخل ہوئے تو کیسی زبردست تکلیفیں دی گئی. یہ بتایا کہ گھر سے بے گھر کر دیے گئے، جائیداد میں سے بے دخل کر دیے گئے، اور یہ بتایا کہ ایسی تکلیفیں پہنچاتے تھے کہ آدمی مارنے والا اگتا جاتا تھا، اور کہتے تھے یا اس کے حال میں مر جائے ایمان سے بھی جائے. پھر بھی کہتے تھے احد احد اللہ ایک ہے اللہ ایک ہے. کسی صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انگاروں کے اوپر مٹا دیا گیا، اور یوں کہتے تھے کہ ہمارے خون اور چربی کی وجہ سے ہی بتا کے انگارے بجھا کرتے تھے. کیوں ہوا یہ؟ تو کہ ایمان میں داخل ہو گئے تو دشمنان اسلام یہ بتایا کہ ایسی تکلیفیں پہنچا دیتے. میرے بھائی دوست بزرگوں، آج ہمیں تو اس ایمان کے خاطر بھی بتا کے نہ تو کوئی تکلیف پہنچی ہے، نہ اس کے بارے میں ہمارا کچھ لگا ہے، آج ہمیں اس کی کوئی قدر اور قیمت نہیں. اور دنیا کے پیچھے آج ہمارا جان لگ رہا ہے، آج ہمارا مال لگ رہا ہے، آج ہمارا وقت لگ رہا ہے،
मेरे भाई दोस्त और बुजुर्गों, अगर बच्चा घर में एक 5 रुपए की कीमत का कांच का गिलास फोड़ देवे, पेशानी पर बल आ जाए। लेकिन आज मेरे भाई दोस्त बुजुर्गों, दिन हमारी जिंदगियों से निकलता जा रहा है, आज हमारे घरों से निकलता जा रहा है, हमें एहसास भी नहीं होता। क्यों? तो मेरे भाई दोस्त बुजुर्गों, जिस चीज के पीछे जान माल वक्त सलाहियत रखती है, आदमी के नजदीक उसकी कदर और कीमत रहती है। ईमान के पीछे, दीन के पीछे आज हमारा कुछ भी लगा, हमें एहसास नहीं हो रहा। नमाज जैसा हम फरीजा, जिसके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक, नमाज मोमिन के मेराज है, नमाज अफजल जिहाद है। और मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, आज हम सोचे कि नमाज आज हमारी जिंदगी में जितनी है, दुनिया की के नमाज के जरिए हमारे दुनिया के काम भी बनेंगे और नमाज के जरिए हमारी आखिरत भी बनेगी। हदीस पाक में आता है जिसका मफहूम और खुलासा है कि जो बंदा 5 वक्त की नमाज अपने वक्त पर पढ़ेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसे अपनी जिम्मेदारी पर जन्नत में दाखिल करवाएगा। जन्नत में दाखिल होने की जिम्मेदारी अल्लाह रब्बुल इज्जत दे रहे, कब? कि जब हम 5 वक्त की नमाज अपने वक्त पर पढ़ेगा। हाँ मेरे भाई, वक्त की पाबंदी के साथ। और एक हदीस पाक में आता है जिसका मफहूम और खुलासा है कि जो बंदा 5 वक्त की नमाज पाबंदी से अपने वक्त पर पढ़ेगा, अल्लाह तबारक व तआला उसे 5 इनाम अता फरमाएगा। और सबसे पहला इनाम के रिस्क की तंगी को हटा ली जाएगी। मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, आज दुनिया में किसी को भी पूछ लो, गरीब को पूछो, अमीर को पूछो, मालदार को पूछो, किसी बड़े सेठ को पूछो, तो ये बताया कि हर एक आदमी को बताया कि रोजी के बारे में परेशान है, चाहे वो हिंदुस्तान में रहने वाला है या चाहे वो और मुल्क में रहने वाला हो, तमाम का मसला जो है बताया कि रोजी के बारे में परेशानी। और अल्लाह तबारक व तआला ने रोजी के अंदर बरकत नमाज के अंदर रखी। मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गों, मुकद्दर के अंदर जितनी रोजी है हर हाल में मिलकर रहेगी, चाहे हम अल्लाह के अहकाम को पूरा करेंगे तब भी मिलकर रहेगी, चाहे हम अल्लाह की नाफरमानी के साथ जिंदगी गुजारेंगे तब भी मिलकर रहेगी। लेकिन मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गो, अगर नमाज का एहतमाम हमारी जिंदगी में होगा, अल्लाह वही रिस्क में, वही कमाई में इतनी बरकत देंगे ताकि हमारे जो काम बनते थे उससे कम में बन जाएंगे और हमें बरकत नजर आएगी। असल मेरे भाई दोस्त बुजुर्ग है बरकत। इसीलिए मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, हम इरादा करें, हम जिस फील्ड में हो, जिस माहौल में हो, जिस काम में हो, ये बताया कि अगर मस्जिद करीब में है तो मस्जिद में आकर वक्त पर नमाज पढ़ ले, अगर फैक्ट्री में है, भाई बाहर जाने की इजाजत नहीं है, मस्जिद बहुत दूर है, तो मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, नमाज का वक्त हो गया, वजू करकर नमाज पढ़ ले। नमाज किसी हाल में मांगनी। ये बताया कि एक आदमी बीमार है, खड़े रहकर नहीं पढ़ सकता, तो ये बैठ कर पढ़े, बैठ कर नहीं पढ़ सकता, लेट कर पढ़े, लेट कर नहीं पढ़ सकता, इशारे से पढ़े, लेकिन नमाज को हर हाल में पढ़ना है। मेरे भाई दोस्त, नमाज के बारे में बताया, ईमान के बारे में, सबसे पहले नमाज फर्ज हुई है और कल कयामत के दिन ईमान के बाद सबसे पहले पूछ भी नमाज ही की होगी। हाँ दोस्त, और मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, ये बताया कि दुनिया की जिंदगी जिस हाल में गुजारेंगे गुजर जाएगी। हम देखते हैं बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो फुटपाथ पर अपनी जिंदगी गुजार रहे हैं, ठंडी में भी फुटपाथ पर, गर्मी में भी फुटपाथ पर, बारिश में भी फुटपाथ पर अपनी जिंदगी गुजार रहे। और एक आदमी महलों के अंदर रहकर जिंदगी गुजार रहा, उसकी भी जिंदगी गुजर रही। जिंदगी का काम है मेरे भाई दोस्तों को गुजरना, जैसे बर्फ का काम है पिघलना। बर्फ को आप कहीं भी रख दो, बर्फ पिघलता ही रहेगा। पानी के अंदर रख दो तो ये बताया कि वो किसी को ठंडा पानी का सबब बनेगा, और रोड के ऊपर रख दो तो वो भी बताते कीचड़ करके किसी को नुकसान पहुंचाए। इसी तरह मेरे भाई दोस्त बुजुर्ग, जिंदगी का काम है गुजरना, चाहे जिस फील्ड में गुजारो, जिस हाल में गुजारो, गुजर के ही जाएगी, वो रुकने वाली नहीं। लेकिन मेरे भाई दोस्त बुजुर्ग, अगर हमने जिंदगी अल्लाह के अहकाम वाली, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके वाली जिंदगी गुजारी, अल्लाह तबारक व तआला जिंदगी में चैन, सुकून, इत्मीनान, राहत अता फरमाए। और मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गो, मरने के बाद जो आखिरत वाली जिंदगी है, जो कभी ना खत्म होने वाली जिंदगी,
और मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, जब तक मौत नहीं आएगी तब तक कब्र के अंदर रहना है, अल्लाह तबारक व तआला कब्र के अजाब को हटा लिया जाए। आखिरत की मंजिलों में से सबसे पहली मंजिल बताया कि कब्र है। और हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में यूं आता है कि ये बताया कि जब किसी कब्रस्तान के पास से गुजरते तो इतना रोते कि दाढ़ी मुबारक तर हो जाती। किसी ने पूछा कि आप जन्नत और जहन्नम के तस्करे से इतना अमीर होते जितना कि आप ये बताया कि कब्रस्तान के पास से गुजरते तो रोते। तो यूं फरमाया कि आखिरत की मंजिलों में से पहली मंजिल है, और ये बता जब तक कयामत नहीं आएगी तब तक कब्र के अंदर ही लेटे रहना है। तो मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, नमाज के अहतमाम के ऊपर, नमाज की पाबंदी के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला कब्र का अजाब हटा दे। पहला इनाम तो इब्राहिम के रिस्क की तंगी हटा ली जाएगी, दूसरा इनाम यूं फरमाया कि कब्र का अजाब हटा लिया जाएगा, तीसरा इनाम यूं फरमाया कि पुल सिरात का रास्ता जो बाल से बारीक और तलवार से तेज है और जहन्नम के ऊपर बिछाया गया है और हर एक उम्मती को उस पर से गुजरना है। अल्लाह तबारक व तआला नमाज की पाबंदी के ऊपर उसे बिजली की तरह गुजार दे, जैसे पता भी नहीं चलेगा, जैसे लाइट सिर गए बल्ब चालू हो गया, लाइट सिर गए पंखा चालू हो गया। इसी तरह मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, अल्लाह तबारक व तआला बिल्कुल सिरात के पुल पर से गुजार देंगे। कब? जब हमने 5 वक्त की नमाज पाबंदी से अपने वक्त पर पढ़ी होगी। और चौथा इनाम मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो ये बताया कि अल्लाह तबारक व तआला पूरी जिंदगी का हिसाब दे देंगे। हाँ दोस्तों, कि अल्लाह तबारक व तआला, उलमाए इकराम से ये सुना है कि अल्लाह तबारक व तआला एक पानी के घूंट का हिसाब लेने बराबर तो हम नहीं ले सकते, कि अल्लाह तबारक व तआला की कितनी सारी नेमत हम इस्तेमाल कर रहे हैं। मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, सबसे ज्यादा नेमत हम अपने जिस्म के एतबार से देख ले, कि अल्लाह ने हमारा जिस्म सही सलामत तंदुरुस्त फरमाया, ये अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है, अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है। तो मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गो, ये बताया कि अल्लाह तबारक व तआला 5 वक्त की नमाज पर ये बताया कि पूरी जिंदगी का हिसाब दे देंगे। इसलिए मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, हम नियत करें, इजारा करें, हम जिस फील्ड में हो गए, जिस हाल में हो गए, नमाज हमारी बताया कि खजाना हो, हम अपने वक्त पर नमाज पढ़ रहे हैं। मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, अगर हमने माहौल बना लिया, आज ये दुनिया के अंदर माहौल बना हुआ है कि भाई जुमा की दिन है, आज जुमा है, तो आदमी कहीं भी रहेगा, चाहे अपने मुल्क में हुए, अपने गांव में हुए, चाहे शहर में गया हुए, चाहे सफर में हुए, उसके जहन में, उसके दिलों में, उसके दिमाग में एक ही फिक्र होगी कि जुमा की नमाज पढ़नी है। तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी फिक्र के ऊपर ये बताया कि उसे कहीं भी जुमा की नमाज पढ़ने के लिए उसको भेजवा दे। क्यों? तो एक फिक्र है, एक माहौल बना हुआ है, और जहन के अंदर, दिलों के अंदर एक फिक्र है कि आज जुमा है, जुमा की नमाज अदा करनी है। तो मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गों, इसी तरह अगर हमने फिकर कर ली कि हमें तो 5 वक्त की नमाज पढ़ना है, जिस तरह जुमा की नमाज फर्ज ऐन है, इसी तरह मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गों 5 वक्त की नमाज फर्ज ऐन है, इसे हर हाल में अदा करनी। तो मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गों, ये बताया कि अगर हमने फिकर कर ली, हमने मेहनत कर ली, हमने कोशिश कर ली, तो मेरे भाई दोस्त बुजुर्गों, हम जिस फील्ड में हो गए, जिस माहौल में हो गए, जिस कंपनी में हो गए, जिस फैक्ट्री में हो गए, अल्लाह तबारक व तआला वहां भी हमारे लिए नमाज का पढ़ना आसान कर दे। मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, आप जब आपके गांवों का सफर करते हो, देखा होगा कि जमात में चलने वाले साथी कहीं प्लेटफॉर्म पर हो तो नमाज का वक्त हो गया, प्लेटफॉर्म पर नमाज पढ़ते आपको नजर आएंगे, फौरन बहरुल मुमारिक जमात जाती है, एयरपोर्ट पर नमाज जिंदा हो रही है, प्लेन के अंदर नमाज पढ़ रहे हैं, ट्रेन के अंदर दो दो तीन तीन दिन का सफर है तो ट्रेन के अंदर अपनी नमाजों को अदा कर रहे, क्या है? फिकर है, मेहनत की है, नमाज की फिकर है। तो ये बताया कि अल्लाह ताला तबारक व तआला ट्रेन के अंदर भी नमाज अदा करवा। इसी तरह मेरे भाई दोस्त बुजुर्ग, अगर हमने भी फिकर कर ली, हमने भी कोशिश कर ली, हमने भी मेहनत कर ली, अल्लाह तबारक व तआला हमें भी 5 वक्त की नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाएगी। कब होगा? कि जब हम दोस्तों इसके बारे में फिक्र करेंगे, कोशिश करेंगे, मेहनत करेंगे। तो मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो, हम ये याद आ करें कि इंशाल्लाह हम जिस फील्ड में रहेंगे 5 वक्त की नमाज पढ़ेंगे। अगर घर रूम पर आ गए, मस्जिद करीब में है तो मस्जिद में अगर पढ़े, अगर मस्जिद दूर है
तो मेरे भाई दोस्त बुजुर्ग को फैक्ट्री में पढ़ ले, रूम पर है तो रूम पर पढ़ ले, लेकिन नमाज को हर हाल में अदा करेंगे इंशाल्लाह। और मेरे भाई दोस्त बुजुर्ग को देखो, दीन की मेहनत बहुत जरूरी है। आज दुनिया के अंदर देखा जाए, बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि दुनिया का माहौल छोड़ो, हमारे इलाके का हम माहौल देखें कि हमारे इलाके में बहुत सारे मुसलमान, बहुत सारे ईमान वाले, बहुत सारे अल्लाह के बंदे, बहुत सारे हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती, इस हमारे इलाके में भी ऐसे हैं जो जुमा तो जुमा, ईद के दिन भी मस्जिद में आने की तौफीक नहीं मिलती। और ये बताया कि अपना नाम अलग छुपा छुपा कर रहे, जब ये जमातें चलती है उनसे मुलाकातें करती है तो अपना नाम सही बताने के लिए भी झिझकते। आज दीन की मेहनत छोड़ने पर मुसलमान इस हाल में पहुंच चुका है कि रोजाना 5 रोज नहीं, हफ्ते में 1 दिन नहीं, साल में भी 1 दिन मस्जिद में आने की तौफीक नहीं मिली। और मेरे भाई दोस्त बुजुर्गों, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाकर हमें जिम्मेदारी अदा फरमाई। जिस तरीके से आदमी घर का जिम्मेदार, जिस तरीके से आदमी फैक्ट्री में काम कर रहा है वहां का जिम्मेदार, दुकान में है दुकान का जिम्मेदार, खेती में है खेती का जिम्मेदार, इसी तरह मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गो, ये उम्मत के हर फर्द की जिम्मेदारी हमारी हर एक के जिम्मे है। और कल कयामत के दिन हमको इसका इसके बारे में जवाब देना पड़ेगा। मेरे भाई, ऐसा नहीं है मैंने मेरी नमाज पढ़ ली, नहीं मेरे भाई दोस्त बुजुर्गों, में मेरी नमाज पढ़ रहा हूँ, लेकिन अगर मेरे घर में बेनमाजी है, मेरे दोस्त अहबाब बेनमाजी है, मेरे मोहल्ले में बेनमाजी है, तो इसके बारे में मुझे पूछा जाएगा और इसके बारे में मेरी पकड़ होगी। हाँ, मेरे भाई उलमाए इकराम को पूछे कि हमको अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी जिम्मेदारी सौंपी है कि तुम बेहतरीन उम्मत हो, लोगों के नफा रसाने के लिए निकाली गई हो, खुद अच्छे काम का हुक्म करती हो और बुराई से बचती। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में इस उम्मत की तारीफ फरमाई, तुम बेहतरीन उम्मत, अच्छी उम्मत का क्यों कहा? तो कि ये नबी वाला काम अल्लाह ने हमारे जिम्मे डाला हुआ है। इसलिए मेरे भाई दोस्त बुजुर्गों, हम फिक्र करें कि हम खुद भी दीन पर चले, खुद भी नमाजों का एहतमाम करें और हमारे भाइयों को, हमारे दोस्तों को भी इसकी दावत भी चलावे। और मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गों, अभी आज से, आज जुमा की असर से लेकर तो इतवार के दिन तक हमारे सूरत जिले का इज्तिमा बाड़ोली में होने जा रहा है, 12-13-14। आज से असर की नमाज से लेकर इतवार के दिन जोहर से पहले पहले इंशाल्लाह दुआ होगी। तो मेरे भाई दोस्तों बुजुर्गो, एक चीज़ बनी हुई, एक माहौल बना हुआ है और बहुत सारे लोग अपने औकात को फारिग करके, अपनी दुकानों को बंद करके, अपने कारोबार को बंद करके इस्तेमाल करना जा रहे हैं। अल्लाह वालों का दौर होगा, अल्लाह वालों की बातें होगी, ईमान यकीन की बातें होगी, अल्लाह वालों की बातों करना एक अजीब नूर छुपा हुआ रहता है जो मेरे भाई दोस्त बुजुर्गो बात सुनने को बस सीधा दिलों के साथ टकराव होता है। और ना मालूम किसी की अल्लाह वाले की बात हमारे दिल पर लग गई और हमारी जिंदगी बदलने का जरिया बना। आज से नहीं हो सके तो कल से ही बताया कि बाड़ोली के अंदर हमारे यहाँ से करीब 15-17 किलोमीटर दूर है, तो बाड़ोली के अंदर हमारे सूरत जिले का इस्तेमा होने जा रहा है, वहाँ पे पहुँचने की भी फिक्र करे। आज असर की नमाज के बाद हमारी मस्जिद के पास से जाने के लिए इंतजाम किया गया है, तो जो भी हजरत जाना चाहते हो इस्तेमा के अंदर, तो असर की नमाज इसी मस्जिद में पढ़े और फिर यहाँ से नमाज के बाद फौरन टेम्पो रवाना होगा। अल्लाह तबारक व तआला के सुनने से ज्यादा की तौफीक देता है।